إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم بزرگوں اور دوستو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بے شبہا اور قیمتی نعمتوں میں سے ایک نعمت جو ہم میں سے اکثر لوگوں کو حاصل ہے وہ ہے اولاد کی نعمت. یقیناً یہ ہماری دینی ضرورت بھی ہے اور فطری اور عقلی ضرورت بھی ہے. دینی اس لیے کہ اولاد اگر نیک ہو اور ہم اس کو نیک بنائیں, نیک بنانے کی کوشش کریں, تو وہ دنیا سے لے کر آخرت تک ہمارے لیے نفع بخش ہے, ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے. اور ہر انسان فطرتاً اپنا وارث چاہتا ہے کہ اس کا کوئی وارث ہو, اس کی کوئی اولاد ہو, اس کا نام دنیا میں چلے, اس کا خاندان کا نام روشن ہو. اور اسی لیے آدمی شادی بیاہ کرتا ہے, اور اسلام میں شادی کی بڑی ترغیب ہے. لیکن ہر جوڑے کو اولاد نصیب نہیں ہوتی. ماں باپ لاکھ جتن کر لیں, اولاد کو وجود نہیں دے سکتے. اللہ رب العالمین کا یہ ہبہ ہے, یہ عطیہ ہے, وہ اپنے فضل سے جس کو چاہتا ہے نواز دیتا ہے. ہبہ اور عطیہ کہتے ہیں جو بلا عوض کے کسی کو کوئی عطا کرے. یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء ذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما. سورہ شورا میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہبہ کرتا ہے, عطا کرتا ہے, بخشش کرتا ہے, اپنے فضل سے دیتا ہے, بغیر کچھ معاوضے کے دیتا ہے. جس کو چاہتا ہے بیٹیاں ہی دیتا ہے, اور جس کو چاہتا ہے بیٹی عطا فرماتا ہے. اناثر مون نکڑا استعمال کیا گیا, اور ویہب لمن یشاء الذکور, الذکور الف لام کے ساتھ ذکر کیا گیا, کیونکہ ہم میں سے اکثر لوگ یا تقریباً تمام لوگ بیٹوں کو زیادہ پسند کرتے ہیں, بیٹوں میں زیادہ رغبت رہتی ہے. اسی لیے بطور خاص الف لام کے ساتھ الذکور استعمال کیا گیا. لیکن بیٹیوں کو اللہ نے بیٹوں پر مقدم کر کے بیٹیوں کی حیثیت کو اللہ نے اجاگر کر دیا, بیٹوں پر بیٹیوں کا ذکر کروایا, کیونکہ عرب والے بیٹیوں کو منحوس گردانتے تھے, زندہ درگور کر دیتے تھے. بیٹیوں کی پیدائش کو اپنے لیے ننگ و عار اور باعث شرم و حیا سمجھتے تھے. بہرحال اللہ جس کو چاہتا ہے بیٹیاں ہی عطا کرتا ہے, اور جس کو چاہتا ہے بیٹے عطا فرماتا ہے. اور کسی کو اللہ بیٹے اور بیٹیاں دونوں دیتا ہے. یہ سب سے اچھی کوالٹی ہے لوگوں کی. صرف بیٹا ملے یا صرف بیٹی ملے, اس سے بہتر ہے کہ بیٹا بیٹی دونوں ملے, اور جس کو چاہتا ہے وہ بانچ کر دیتا ہے. بہرحال یہ اللہ کا ہبہ ہے, یہ عطیہ ہے, یہ اللہ کا انعام اور اکرام ہے. حدیث میں آیا ہے, اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. مسلم شریف کی روایت ہے, جب انسان مر جاتا ہے تو موت کے ساتھ ہی عمل کا دروازہ بند ہو جاتا ہے, سوائے تین چیزوں کے, کہ ان کا ثواب مرنے کے بعد بھی جاری رہتا ہے,
का सदका जारिया हो, ऐसा सदका जिसका सवाब उसको मिलता रहता है, जिसका फ़ायदा जारी हो तो सवाब भी जारी रहेगा। जैसे किसी ने मस्जिद बनाई, किसी ने मदरसा तामीर किया, किसी ने और कोई रिफाही काम कर दिया, मिल्लत के फ़ायदे के लिए काम कर दिया, किसी ने कहीं कुआं खुदवा दिया, चापाकल गड़वा दिया, तो लोग अल्लाह के बंदे उससे फ़ायदे उठाते रहेंगे और उसको सवाब मिलता रहेगा, ये सदका जारिया है। दूसरी चीज़ फरमाया और इल्म युन्तफ़ाउ बिही, या इल्म जो काबिल इंतफा हो, लोग उससे नफ़ा हासिल करें। आलिम अपने पीछे किताब लिख के छोड़ जाए, दीनी किताबें लिख कर छोड़ जाए, जो लोगों की हिदायत का ज़रिया हो, मसला मसाइल की किताब लिख दे, अकीदे की किताब लिख दे, अखलाकियात पर किताब लिखे, हलाल हराम पर किताब लिखे, सही ऑथेंटिक इल्म अगर वो छोड़ के जाता है किताबों की शक्ल में या शागिर्दों की शक्ल में, तो वो आलिम के लिए सदका जारिया होता है। हमारे शागिर्द अपना शागिर्द पैदा कर रहे हैं, वो अपना शागिर्द पैदा कर रहे हैं, वो अपना शागिर्द पैदा कर रहे हैं, इस तरीके से इल्म का सिलसिला चलता रहेगा और सब एक दूसरे के लिए अपने अगले वालों के लिए सदका जारिया होता रहेगा। अल्लाह अकबर। और कहा वो वलदिन सालिन औ वलदिन सालिन यदुलहु, या औलाद, औलाद में बेटा बेटी दोनों दाखिल है। युसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैयैन, अल्लाह तुम्हारी औलाद में तुमको वसीयत करता है बेटे को दो बेटियों के बराबर तरका मिलेगा। औलाद में दोनों है तो बेटा और बेटी जो माँ बाप के लिए दुआ करे, तो अगर आपने औलाद को नेक बनाया है, उनकी अच्छी तालीम और तरबियत की है, उनको जन्नत की राह पे लगाया है, तो उनकी नेकी, उनकी इताअत और फरमा बरदारी, उनकी दुआएं आपको ज़िंदगी में भी मिलेंगी और मरने के बाद भी मिलती रहेंगी। वो सदका जारिया है। ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की कि आप अपने पीछे औलाद छोड़ते हैं तो आपका नाम भी बाकी रहता है, और औलाद अगर नेक आपने छोड़ी है तो माशाल्लाह वो आपके लिए नेकी और सवाब का ज़रिया भी है, वो आपके लिए दुआएं करती है तो आपको दुआएं पहुंचती हैं, बल्कि जो औलाद जो नेकी करती है उसके बराबर अल्लाह ताला उसके माँ बाप को सवाब अता फरमाता है। बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। इसी तरीक़े से अल्लाह सुबहानहु ताला ने औलाद को दुनिया की जीनत बताया है। ज़िंदगी में चार्मिंग खुशी होती है जब आदमी के पास औलाद हो, घर में बच्चों की किलकारियाँ गूंजे, बच्चे भागते दौड़ते हों, उनको वो पाल पोस करके तालीम से आरास्ता पैरास्ता करके बालिग करता है, उनकी शादियाँ करता है, खुशी होती है, बहुएँ आती हैं घर में, दामाद आते हैं, ख़ानदान बढ़ता है, क्या कहना है। अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया, माल और बेटे दुनिया की ज़िंदगी की जीनत है। तो इस तरीक़े से कुरान मजीद में अगर आप देखिए तो जा बजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल और औलाद की नेमत का जिक्र किया है, लेकिन जिस तरीक़े से ये नेमत है उसी तरीक़े से औलाद अगर हमारी कोताहियों की वजह से ज़ाया हो गई, हमने उनकी तरबियत नहीं की, गफलत बरती, उनको जाहिल बना कर रखा, या जैसे ही होश में आया 5-7 साल का हुआ उसको जाकर के इंग्लिश स्कूल में रख दिया जहाँ इस्लामी तालीमात नहीं हैं, खालिस मिशनरी स्कूल में रख दिया अंग्रेज़ी मीडियम के नाम पर, और जिस तरह के लड़कों के साथ वो भागता दौड़ता है, खेलता कूदता है, आपने कभी उनका जायज़ा नहीं लिया कि हमारे बच्चे कहाँ उठते हैं कहाँ बैठते हैं। बहरहाल अगर आपकी गफलत की वजह से आपके बच्चे बिगड़ गए और ख़राब हो गए तो औलाद आपके लिए निकमत और अज़ाब भी होगी, और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ अपनी ज़िम्मेदारी से बच न सकेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये भी फरमाया है या अय्युहल लज़ीन आमनू इन्न मिन अज़वाजिकुम औलादिकुम अदुव्वुल लकुम फ़हज़रूहुम, तुम्हारे बीवी और बाल बच्चे तुम में से बाज़ के बीवी और बच्चे बच्चे उनके लिए दुश्मन हैं। इन्नमा अमवालुकुम औलादुकुम फितना, तुम्हारी अमवाल और औलाद तुम्हारे लिए फितना है, आजमाइश है, अपने को आपको इस आजमाइश में खड़ा साबित करने की कोशिश करो कि अल्लाह तूने माल दिया औलादी तो हमने राह रास्त नहीं छोड़ा, माल को अल्लाह हमने अपने बाल बच्चों की तालीम और तरबियत में, मोहताज और मिस्कीनों की खबरगिरी में लगाया, औलाद को अच्छी तालीम और तरबियत देकर उसको आरास्ता पैरास्ता किया, मिल्लत के लिए उसको सूदमंद बनाया, अल्लाह के सामने अपने को खड़ा साबित करने की कोशिश करो, ऐसा ना हो कि तुम खोटे सिक्के हो जाओ और अल्लाह तुमसे पूछे कि तुमने हमारी अमानतों को ज़ाया कर दिया। फितना के माने फितरा, परेशानी नहीं, आजमाइश, माल औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है, देखना चाहता है कि तुम शुक्रगुजारी करते हो कि नाशुक्री करते हो, इस नेमत पर अल्लाह की शुक्रगुजारी करते हो, इस अमानत की
का पास और लिहाज रखते हो या अमानत में खयानत करते हो। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो आयत मैंने पढ़ी थी खुतबे के आगाज में सूरह अनफाल की आयत नंबर 27वीं और 28वीं, अल्लाह फरमाता है या अय्युहल लज़ीना आमनु ला तखूनु अल्लाह व रसूल व तखूनु अमानातकुम व अंतुम तअलमून। ए ईमान वालों, अल्लाह के साथ और उसके रसूल के साथ और आपस में अपनी अमानतों के साथ खयानत न करो। अल्लाह के साथ खयानत क्या है कि हम उसके अवामिर और नवाही का पासो लिहाज न रखें, अल्लाह के हुक्मों को बजा न लाएं, वाजिबात को तर्क कर दें, हराम का इर्तिकाब करने लगें, यह अल्लाह के साथ खयानत है, उसकी तौहीद के साथ खयानत है। अल्लाह को अगर उसकी बंदगी में अकेला न समझें, इबादत में दूसरे को शरीक ठहरा दें, इबादत की कोई भी किस्म गैरुल्लाह के लिए जायज़ समझे, तो हमने अल्लाह के साथ खयानत की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक हम पर यह है कि हम आपकी ताबेदारी करें, फरमा बरदारी करें, बिला चूरो चिरा आपकी इताअत करें। लेकिन अगर हम रसूल की इताअत न करें तो ये रसूल के साथ खयानत है। इसी तरीके से हम में से जिस किसी को अल्लाह ने जिस चीज़ पर अमीन बनाया है, माल देकर के अल्लाह ने माल पर आपको अमानतदार बनाया है, औलाद देकर आपको अल्लाह ने औलाद पर अमानतदार बनाया है, एक दूसरे के पास अपनी धरोहर रखते हैं, चीज़ रखते हैं अमानत की, इसकी हिफाजत कीजिए रखिए, बातों की अमानत रखते हैं कि ये बात है इसको अपने पास राज रखिए, किसी को मत कहिए, उन अमानतों का लिहाज कीजिए। मोमिन जो कामयाब मोमिन है, जन्नती मोमिन है, उनकी सिफत ये है कि वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, जो अमानतों के और वादों का लिहाज रखते हैं। तो ये हमारे बच्चे हमारे पास अल्लाह की अमानत है, अमानत को अदा करना ये बड़ी अच्छी सिफत है मोमिन की, मोमिनाना सिफत है, जन्नत में जाने का जरिया है। और खयानत करना, बेवफाई करना, बदअहदी करना, अमानत में खयानत करना इंतहाई खसीस आदत है, घटिया आदत है। इसी जिम्मेदारी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे फरमाया, मोहतात तरीके से रहने की जिंदगी गुजारने की तलकीन फरमाई, कहा वालम अन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, खूब अच्छी तरह से जान लो कि ये तुम्हारे अमवाल और औलाद तुम्हारे लिए फितना है, आजमाइश का जरिया है, देखो इस आजमाइश में फिसल ना जाना, खड़ा साबित होने की कोशिश करना, खोटा सिक्का मत बनना। असल अमानत के बाद या खयानत से मना करने के बाद अल्लाह ने माल और औलाद का जिक्र किया है। क्यों आदमी खयानत क्यों करता है, खयानतें क्यों करता है, माल के लिए हड़प लेता है। किसी ने धरोहर रखा, 2 लाख रुपया आपके पास रख के गया, सोना चांदी की मुठड़ी गठड़ी आपके पास रख के गया, और लालच हो गई, रात में कोई औरत आई कहा कि इस गठरी को रख लीजिए, अमानत हमारा घर गैर महफूज है, आप रख लीजिए। आपने बेईमानी कर ली, इनकार कर दिया कि नहीं तुम्हारी कोई चीज़ हमारे पास नहीं। तो माल की हवस में इंसान खयानत करता है, और माल किसके लिए कमाता है इंसान, औलाद के लिए। हर कोई चाहता है कि अपने बाद औलाद को मालदार छोड़े, अल्लाह, हालांकि ये नहीं जानता है कि औलाद उस माल का क्या करेगी, नेकी के रास्ते में लगा देगी कि ज़ाया और बर्बाद कर देगी। अपनी ज़िंदगी में खाने पीने से माजूर है, खाता पीता नहीं है, अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करता है, बुखालत और कंजूसी की ज़िंदगी गुजारता है, औलाद को मालदार छोड़ के मरना चाहता है, पता नहीं कि मालदार औलाद उसके माल की हिफाजत करेगी कि नहीं करेगी, कि उसकी लुटिया गड़क कर देगी, उसके लिए उसका नाक कटवा देगी। तो अल्लाह ने फरमाया कि ए लोगो, अमानत में खयानत न करो, और उसके बाद ही जिक्र किया कि माल औलाद तुम्हारे लिए फितना है, क्योंकि आदमी माल की मोहब्बत में खयानत करता है और माल जमा करता है औलाद के। तो खबरदार ऐसा ना हो कि माल और औलाद के फितने में पड़ करके खयानतें किया करो, माल औलाद के फितने में पड़ करके अल्लाह के हुक्म से हुक्म उदूली किया करो, नमाजों की पाबंदी ना किया करो, दुकान पर चले गए माल कमाने के लिए, नमाज छोड़ दिया किसके लिए, माल कमाते हो औलाद के लिए, अपनी आकबत खराब करते हो, अल्लाह का हक पामाल करके तुमने माल कमाया, अरे ये तो बड़ा फितना है तुम्हारे लिए। वालमू अन्नल्लाह इन्दहु अजरुन अजीम, और ये खूब अच्छी तरीके से जान लो कि अल्लाह के पास अजर अजीम है, अल्लाह के पास जो नेमत है वो तुम्हारे इस माल औलाद से बहुत बड़ी नेमत है। कहीं ऐसा ना हो कि माल औलाद के फितने में पड़ करके तुम अल्लाह के अजर अजीम से महरूम हो जाओ, आखिरत की नेमत से महरूम हो जाओ, ये कहना चाहता है। मुनासिबत देखिए, अमानत में खयानत ना करो, क्यों अमानत में लोग खयानत करता है मालदार बनने के लिए, मालदार क्यों बनना चाहता है, अपनी औलाद को मालदार छोड़ने के लिए। अल्लाह फरमाता है ये आजमाइश है, और अल्लाह के पास अजर अजीम है, तो हासिल करो अल्लाह के पास अजर अजीम, माल को भी अजर अजीम का जरिया बनाओ, औलाद को भी अजर अजीम का जरिया बनाओ, हलाल तरीके से मांग कमाओ, नमाज का वक्त हो जाए नमाज के लिए जाओ, फिर आकर के कारोबार में बैठो,
औलाद की सही तरबियत करो, इंशाअल्लाह ताला सब अजर अजीम होगा, माल औलाद सब अजर अजीम होगा और इस आजमाइश में तुम कामयाब हो जाओगे। इस मसूलियत से, इस जिम्मेदारी से, हम अपने औलाद के तहीं अपनी जिम्मेदारी से कभी सुबकदोश नहीं हो सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान आपने नहीं सुना जो सूरह तहरीम आयत नंबर 6 में है, अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारन वकूदुहा अन्नासु वल हिजारा अलैहा मलाइकतुन गिलादुन शिदादुन ला यअसूनल्लाहा मा अमरहुम व यफअलूना मा युमरून। ऐ ईमान वालो, अपने आप को जहन्नम से बचाओ और अपनी औलाद को जहन्नम से बचाओ, अहल अयाल को जहन्नम से बचाओ, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। कू अमर का सेगा है वजूब के लिए है, दुनिया में तुम अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किए गए हो, अल्लाह की इबादत करो। और इबादत हर उस कौल फेल को कहते हैं जिससे अल्लाह राजी हो, नबी के तरीके के मुताबिक। ये नहीं है कि हम कहते हैं कि साहब इबादत सिर्फ मस्जिद में बैठ करके हर वक्त वक्त गुजारने का नाम है, कारोबार में भी हो तो इबादत है वो, हलाल तरीके से तिजारत करो, किसी को धोखा फरेब ना दो, झूठ ना बोलो। और जब अल्लाह की इबादत का जिक्र आ जाए, मुअज्जिन पुकारे हय्या अलस्सलाह, जाओ बारी बारी से नमाज पढ़ के आओ, करीब में मस्जिद है तो जाओ जमात से पढ़ो, नहीं करते हो तो बारी बारी से दुकान में नमाज पढ़ो, लेकिन नमाज को टालो मत। असर को मगरिब में टाल दिया, बताइए असर कहीं मगरिब के साथ पढ़ी जाती है? वो तो दिन की नमाज है, हर हाल में उसको सूरज डूबने से पहले होना, और अव्वल वक्त में नमाज पढ़ना अफजल अमल है। तो कहा गया कि अपने आप को जहन्नम से बचाओ और अपनी औलाद को जहन्नम से बचाओ, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। सिर्फ खुद नमाजी हो लेकिन बीवी नमाजी नहीं है, औलाद नमाजी नहीं है, बहू नमाजी नहीं है, तुम्हारी गर्दन फंस जाएगी। दूसरे मामले में कैसे सरजनिश करते हो, बाल बच्चे की तंबीह करते हो, बीवी की तंबीह करते हो, जरूरत पड़ता है तो पिटाई भी कर देते हो, लेकिन नमाज नहीं पढ़ती इसके लिए कहीं भी नहीं कहते, औलाद पर कभी सख्ती नहीं करते। अरे उस जहन्नम के अजाब से बचो और बचाओ अपनी औलाद को, जिस जहन्नम का ईंधन इंसान होगा और पत्थर होंगे, और उस पर इतने फरिश्ते दारोगा सख्त होंगे जो तरस नहीं खाएंगे, कितना भी रोओगे चिल्लाओगे वावेला करोगे तरस नहीं खाएगा, क्योंकि अल्लाह ने उसको यही हुक्म दिया है कि तरस नहीं खाना है गुनहगारों पर। ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, वो फरिश्ते अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी नहीं करेंगे, जो उनको हुक्म हुआ है वही करेंगे। तुम कितना भी सर पटकोगे जहन्नम में, वो तुम पर तरस नहीं खाएंगे, ये ड्यूटी है उनकी। फरिश्ते तो अपनी तबीयत के अतबार से बड़े नरम होते हैं, लेकिन ड्यूटी की पाबंदी, ड्यूटी का तकाजा है कि सख्ती करें। तो अल्लाह ने देखा किस तरीक़ा से हमको और आपको पाबंद किया कि जैसे खुद जहन्नम से बचने की फिक्र करो, वैसे ही अपनी औलाद को, वो तुम्हारे ही जिस्म से निकला हुआ है, वो तुम्हारे ही जिस्म का एक हिस्सा है, कैसे पसंद करोगे कि तुम जन्नत में रहो, तुम्हारा बच्चा तुम्हारी आंखों के सामने जहन्नम में चला जाए? ईमान वाले रहोगे, अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करोगे तो अल्लाह जन्नत में भी तुम्हारे कुंबे को एक साथ रखेगा। वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रियतुहुम बीईमानिन अलहक़ना बिहिम ज़ुर्रियतहुम वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शय। जो लोग ईमान लाए और अपनी औलाद को भी ईमान की राह पे लगाया, और औलाद अपने माँ बाप की पैरवी करती रही, नेकी के काम में, भलाई के काम में लगी रही, तो अल्लाह कहता है कि हम बेटों को अपने बाप से मिला देंगे, जिसका दर्जा ऊपर होगा हम नीचे वाले को ऊपर भी उठा देंगे, ताकि तुम्हारा कुंबा आबाद रहे। तो जैसे दुनिया बनाने की कोशिश करते हो, उनको अच्छा खिलाना पहनाना चाहते हो, उनके लिए अच्छा मकान बनाना चाहते हो, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि उनके दीन और अखलाक को सुधारो, ताकि वो तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद हों। नेक औलाद बहुत बड़ी नेमत, और अगर इस नेमत की नाकदरी की और जिम्मेदारी को नहीं निभाया तो ये हदीस भी याद रखो, अल्लाह के नबी ने फरमाया है, मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत है, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में का हर शख्स जिम्मेदार है, चरवाहा है, और जिसकी चरवाही कर रहा है, जो उसकी मातहती में है, उसके मुतालिक वो क़यामत के दिन पूछा जाएगा। जैसे चरवाहा अपनी बकरियों के मुतालिक पूछा जाता है ना, अगर आपके पास 100 बकरी है और आपने चरवाहा दो अदद चरवाहा रखा है बातनख्वाह, अगर एक आध बकरी मर गई, एक आध बकरी गुम हो गई, रेवड़ में लाए बांधने के लिए, 99 ही बकरी हो और एक बकरी खोजी हुई हो मौजूद ना हो, तो आप चरवाहे से बात पुरुष करेंगे कि नहीं करेंगे? कितनी सख्त बात पुरुष करेंगे उसको, मुमकिन है कि हटा दें, मुमकिन है कि उसकी तनख्वाह काट लें, बकरी की जो कीमत थी, खस्सी की जो कीमत थी, वो कीमत उसकी तनख्वाह से आप ले लें, करेंगे कि नहीं करेंगे? तो जिस तरीके से चरवाहा अपनी चरवाही के मुतालिक पूछा जाता है, कहा गया हाकिम अपने पूरे मुल्क का चरवाहा है, पूरे मुल्क के मुतालिक उसको जवाब दे होना पड़ेगा। और इसी तरीके से फरमाया इसी हदीस में, रजुल राइन अला अहले बैतही वो हुवा मसूलुन अन रईयतिही, मर्द अपने घर का चरवाहा है, अपने घर का जिम्मेदार है,
वो अपनी चरवाही के मुताबिक पूछा जाएगा। वल मरा तो रायत बैत ज़ौजहा वह मसूरत रईयतहा, और बीवी अपने शोहर के घर की चरवाहन है, जिम्मेदार है, और उसको उसकी चरवाही के मुताबिक पूछा जाएगा कि शोहर ने जो कमाया था फूहड़पनी में ज़ाया तो नहीं कर दिया, शॉपिंग करने में गैर ज़रूरी इसराफ भेजा करने में तुमने पैसा तो ज़ाया नहीं किया। मर्द को मर्द हिसाब लेता था तो उसी को निकट्ठू कहती थी, ठुनकी आती थी उसको, बदतमीजी करती थी, औलाद की तरबियत नहीं किया। मर्द रहता था बाहर, रुपया भेजता था, बार बार कहता था कि बच्चे को पढ़ाना, बच्चे को पढ़ाना, नागा ना करे बच्चा, लेकिन बच्चा कहीं जा रहा है, भाग रहा है, शॉपिंग करने में मस्त हो, दोस्ती यारी करने में मस्त हो, बच्चे ज़ाया हो रहे हैं, तो ए औरत तू अल्लाह के नज़दीक पूछी जाएगी कि तूने शोहर की अमानत में कैसे ख्याल। आप और हम जिम्मेदारी से नहीं बच सकते अगर अपनी औलाद को हमने ज़ाया कर दिया। ये हमारी जिम्मेदारी में है, हमारी मातहती में है, अल्लाह ने इनका जिम्मेदार हमको बनाया है। हदीस याद कीजिए, बड़ी ज़बरदस्त हदीस है, रोक के खड़ा कर देती है। मामिन अब्दिन यस्तरईहिल्लाहु रईयतन फयमूतु यौम यमूत वहुव गाशुल रईयतिही इल्ला हरमल्लाहु अलैहिल जन्ना या इल्ला अदखलहुल्लाहुल नार। कहा कोई भी बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर उसको किसी चीज़ का चरवाहा बनाता है, जिम्मेदार बनाता है, लेकिन वो अपनी रईयत के साथ धोखा करता है, चाहे हाकिम हो या बाप हो जो अपनी औलाद के साथ धोखा करता है, उसकी गफलत पर भी उसको टोकता नहीं, तंबीह नहीं करता, उसकी शरारत को भी बनजर इस्तेहसान देखता है, हाँ ठीक किए बेटा, कोई बात नहीं, हम है ना गलती करके आ रहा है, चोरी चुकारी करके आ रहा है, मारा पीटी करके आ रहा है, शाबाशी मिल रही है उसको घर से, बच्चा खराब होगा कि नहीं होगा? तुम अल्लाह की उस अमानत के साथ धोखा कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो याद रखो, अगर अल्लाह ने किसी को कहीं चरवाहा बनाया है, जिम्मेदार बनाया है, वो अपनी रईयत के साथ धोखा करता है, तो जब भी मरेगा दरा हाल के वो रईयत के साथ धोखा कर रहा था, अपनी औलाद के साथ चीटिंग कर रहा था, उसको तरबियत नहीं दे रहा था, तालीम से आरास्त नहीं कर रहा था, तो जिस दिन भी मरेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी जन्नत को उस पर हराम कर रखा है, उसे जहन्नम में झोंकेगा। ये और इस तरह की बहुत सी आयात और अहादीस है जो हमको जिम्मेदारी का एहसास दिलाती है। मेरे भाइयों, क्या फितने का ज़माना है, आप देख रहे हैं किस तरीके से नई नस्ल ज़ाया और बर्बाद हो रही। पहले टेलीविज़न आया तो कहा गया कि ये बड़ी मुसीबत आ गई, घर घर में टेलीविज़न आ गया, बड़ी मुसीबत आ गई, बच्चे ज़ाया और बर्बाद हो रहे। और जब से ये एंड्रॉयड फ़ोन आ गया है, आई फ़ोन आ गया है, लोग अपने अपने स्टेटस के हिसाब से अपने बच्चों को फ़ोन देते हैं, छोटे छोटे बच्चों को आई फ़ोन दे देते हैं, और वो बच्चा अपने साथियों के दरमियान उठ करके उसमें ऐप डाउनलोड करता है, क्या करता है, क्या करता है, क्या करता है। आपको कभी फिक्र होती है कि आपने ये क्यों दिया? पढ़ने वाले छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको क्यों आपने इस तरह का मोबाइल दिया, या क्यों ये स्क्रीन टच मोबाइल रखते हैं? कौन फराहम करता है इनको? कौन इसको अवबाशी की राह पर, गंदी राह पर कौन लगा रहा है? आप गार्जियन लगा रहे हैं ना। इनके हाथ में किताब बस्ता होना चाहिए, हर वक्त ये फूल लिए होते हैं, क्या देख रहे होते हैं? बिगाड़ रहे हैं आप कि नहीं बिगाड़ रहे? और अगर मालूम हो कि लड़का आपका ख़राब हो रहा है, तो कभी कभी आप जासूसी कीजिए, देखिए उसके बस्ते को खोल करके कि किताब में क्या रखता है, किताब रखता है कि किताब के सिवा भी कुछ रखता है, देखिए उसके मोबाइल को कि किस तरह का डाउनलोड करता है ऐप, किस तरह के प्रोग्राम से ये देखता है। आपको जासूसी करने का हक है, अगर आपको थोड़ा अंदाज़ा हो, कोई कहे कि ज़रा बेटे पर नज़र रखिए, बेटी पर नज़र रखिए, जवान बेटी हो गई है, कहाँ जा रही है, समझाया, नसीहत किया, क्या कर रहे हो, ज़रा इज़्ज़त आबरू के साथ रहो, पर्दे के साथ रहो, मुसलमान हो, अच्छे ख़ानदान के हो, तालीम हासिल करो, मेहनत करो, ये सब कीजिए। नहीं होता है अगर खबर लगे कि हाँ कुछ गलती कर रहा है, तो बेटी का बस्ता भी खोलिए, उसका सरहाना उठा करके कभी देखिए जब वो ना हो तो, कि किस तरह का फ़ोटो देखती है, किस तरह का फ़ोटो रखती है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। और जब देखिए कि साहब कहीं ऐसा ना हो कि सर से पानी ऊपर उठ जाए, फ़ौरन उसको मुनासिब रिश्ते से बांध दीजिए, लड़के की शादी कर दीजिए, लड़की की शादी कर दीजिए, यूँ जन्नत नहीं मिलेगी। औलाद अगर पैदा किया है तो औलाद को अच्छी तरबियत भी दीजिए, ख़ास के बेटियों को, जो आपकी इज्जत और नामूस है, ना कट जाएगी आपकी। दो बेटी अल्लाह ने अगर किसी को दी हो, तीन बेटी दी हो, आपने उसको पाला पोसा, अच्छा अदब दिया, अच्छी तालीम दी, पर्दे के साथ रखा उसको, यहाँ तक कि बालिग हो गई तो अच्छे मर्द से, दीनदार मर्द से उसका ब्याह कर दिया, तो कहता है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो तुम्हारे लिए जहन्नम से आड़ बन जाएगी, ढाल बन जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दो बेटियों की किफ़ालत करता है, यहाँ तक कि बालिग करके उसकी शादी कर देता है, तो क़्यामत के दिन वो मेरे साथ यूँ रहेगा, यूँ देखो दो उंगली के दरमियान कोई तीसरी उंगली नहीं ना है। कहा नबी ने फरमाया कि क़्यामत के दिन जन्नत में वो मेरे साथ यूँ रहेगा। बेटियों की परवरिश
और भी ज़्यादा मुश्किल है, उन पर और ज़्यादा कड़ी तवज्जो रखने की ज़रूरत है। बेटों पर तो रखना ही है, बेटियों पर और ज़्यादा रखना। तो ये सब अगर आप नहीं करेंगे तो समझा जाएगा कि आप अल्लाह की इस अमानत के साथ रिश और धोखा कर रहे हैं और खयानत कर रहे हैं और आप बच नहीं सके। अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद राह रास्त पर रहे, आपके लिए दुनिया और आखरत में नेमत साबित हो, सदका जारिया हो, सवाब का जरिया हो, तो चंद बातें आपके सामने मैं जिक्र कर रहा हूँ कुरान हदीस के हवाले से, उन चीज़ों को इख्तियार कीजिए, शायद अल्लाह ताला आप पर रहम करे और आपकी औलाद, बेटे पोते, नवासे नवासियाँ जो आपकी निगरानी में पल रहे हैं अच्छी हो जाए। सबसे बड़ी बात उस पर यह है कि आप अपनी औलाद के लिए, उसके नेक होने के लिए, साले होने के लिए दुआ कीजिए। माँ बाप की दुआ बहुत अच्छी दुआ होती है, कबूल होती है। हदीस है कि सलासत दावातिन मुस्तजाबातिन, तीन तरह की दुआएं या तीन आदमी की दुआएं कबूल की जाती है, अल्लाह के पास रद्द नहीं की जाती। उसमें एक दुआ होती है मजलूम की, जो सताया हुआ हो इंसान, किसी ने जुल्म किया हो, इस पर मारा हो, गाली दी हो, पीटा हो, इसको बेचारा सताया हुआ इंसान है, अगर ये किसी के हक में दुआ करता है, अल्लाह उसकी मदद करे, उसने हमको बचाया फलाने के जुल्म से बचाया, या कहे कि अल्लाह उसका सत्यानाश कर दे जिसने हम पर जुल्म किया, तो दुआ करे मदद करने वाले की के हक में, या बद्दुआ करे जालिम के हक में, अल्लाह ताला फौरन उसकी दुआ और बद्दुआ को कबूल करता है। और इसी तरीके से माँ बाप की दुआ औलाद के हक में कबूल होती है, और इसी तरीके से मुसाफिर की दुआ कबूल होती है, ख़ास कर जो दीनी सफ़र कर रहा, मुसाफिर की दुआ। क्यों माँ बाप की दुआ औलाद के हक में कबूल होती है? क्योंकि दुनिया में सबसे ज़्यादा औलाद को चाहने वाला माँ बाप ही होता है। दुनिया का हर माँ बाप अपने मुकाबले में अपने बेटे को, बेटी को अच्छा देखना चाहता है, बड़ा प्यार कर रखता है उससे, बड़ी शफ़क़त करता है उससे। इस शफ़क़त महब्बत और उसके अंदर अपनी औलाद की तरबियत का जो बेपनाह जज्बा है, इस महब्बत और क़ुर्बत और शफ़क़त की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन माँ बाप की दुआ को कबूल करता है। जो जितना जिसके हक़ में मुखलिस होता है और जो जिससे जितना ज़्यादा प्यार करता है और जितना जिसके हक में दिल से दुआ करता है, अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करता है। तो बताओ औलाद को माँ बाप से ज़्यादा कौन प्यार करेगा? तो अगर माँ बाप अपने औलाद की नेकबख्ती के लिए दुआ करे, सलाह तकवा के लिए दुआ करे, अच्छा रहने के लिए दुनिया आखरत में दुआ करे, तो क्यों ना अल्लाह ताला माँ बाप की दुआ को कबूल करे? और माँ का तो और ज़्यादा हक है, जिसके साथ हम लोग नाइंसाफ़ी करते हैं, हक तलफी करते हैं। बाप से तो डरते भी हैं कि दो चार थप्पड़ लगा देगा बाप, लेकिन माँ के साथ गुस्ताखी करते, जबकि माँ का हक बाप के मुकाबले में तीन गुना है। उससे तो और खिदमत करो माँ की, उसका हुक्म मानो, जी अम्मी जान जी, जो कहे उसको करो, फौरन करो, उनकी खिदमत करो, पाँव हाथ दबाओ, अल्लाह दुआएं लो, और याद रखो उनकी बद्दुआओं से बचो, बद्दुआओं से बचो, बद्दुआओं से बचो। याद करो उस वाक़े को जो बनी इसराइल का एक बड़ा आबिद ज़ाहिद आदमी था, जुरैज, हालांकि नमाज पढ़ रहा था, माँ आई, तीन मरतबा उसने आवाज़ लगाया, या जुड़ैज, या जुड़ैज, या जुड़ैज, तीन अलग अलग मौके पर आई, और जब भी आती थी आवाज़ लगाती थी, अल्लाह की शरण नमाज़ें पढ़ता रहता था। अब परेशान था कि या अल्लाह नमाज तोड़ के माँ की बात का जवाब दें या नमाज मुकम्मल करें, इसी हैस बैस में रह जाता था और जवाब नहीं दे पाता था। तीन मरतबा के बाद उसकी माँ को गुस्सा आया और गुस्से में कहा कि जा, तू मरेगा, किसी बदकार का मुँह देख के मरेगा, यानी बदकार औरत के फितने में पड़ेगा। सोचिए था, इतने बड़े आबिद ज़ाहिद को माँ की बददुआ लग गई। और एक चरवाहन थी जिसने जुरैज को अपनी तरफ बुलाया बदकारी करने के लिए, जुरैज ने फटकार दिया, तो वो चरवाहन गई किसी चरवाहे के साथ मुकाला की और नाजायज़ हमल ठहरा, उसको बच्चा जनी। लोगों ने पूछा, अरे चरवाहन, तू तो कुंवारी थी, बच्चा कहाँ से लाई? उसे इल्जाम लगा दिया, वो गिरजाघर में जो राहिब साहब रहते हैं जुरैज, उन्हीं का ना नाजायज़ बच्चा है। अल्लाह, इतना सुनना था कि लोग लाठी गड़ासा लेके, जूता चप्पल लेके निकले और उसकी कुटिया को तोड़ ताड़ दिया, उसको लगे लतियाने जुतियाने गलियाने के लिए। वो कह रहा, भाई क्या हुआ, क्या गलती हुई हमारे? कहा कि गलती हम मारे जा रहे हैं, लोग तो गुस्से में पूछता नहीं है। आखिर में किसी ने कहा कि बदकारी करता है, कहलाता है अपने को कि बहुत बड़ा आबिद ज़ाहिद है, मुल्ला मौलवी कहलाता है, और तू बदमाशी करता है। कहा है, ऐसी बात है, कौन औरत है जो हम पर इल्ज़ाम लगाती है? कहाँ है वो बच्चा? वो बच्चा लाया गया। अल्लाह अकबर, जुरैज ने वजू किया, अल्लाह से दुआ फरमाई, अल्लाह मेरी इज्जत रख ले, अब बच्चे के पेट में मुक्का मारा, गुस्सा मारा, नौजाइदा बच्चा है, एक आध दिन का, आधा दिन का पैदा है। कहा, बोल बच्चा, बोल तेरा बाप कौन है, बोल। अल्लाह की कुदरत देखो, अल्लाह कैसी इज्जत तालों की इज्जत बचाता है। वो बच्चा बोल उठा के, मेरा बाप फला चरवाहा है। अल्लाह,
इतना कहना था कि जुरैज की इज्जत और अजमत का और क्या कहना। लोगों ने कहा कि बड़ा आलीशान मकान आपके लिए गिरजाघर बना देते। कहा नहीं नहीं नहीं, जैसे फूसका और टाट का घर था मेरा, वैसे ही बना दो, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मेरी इज्जत बचा ली। तो देखो माँ की बद्दुआ लग गई और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी इज्जत भी बचा ली उसकी ईमान और तकवा की वजह से। तो माँ की दुआ भी लगती है, माँ की बद्दुआ भी लगती है। बहरहाल तो चाहिए हम लोगों को कि औलाद के लिए दुआ करें, औलाद के लिए दुआ करें। देखिए हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने क्या दुआ किया, रब्बी जल हाज़ल बलद आमिन व जनुबनी व बनी अन नअबुद अल असनाम, ए अल्लाह इस शहर मक्का को शहर अमन बना और मुझको और मेरे बेटों को सनम परस्ती से बुत परस्ती से बचा। मुहिदीन के इमाम हैं, अम्बिया के बाप हैं, कह रहे हैं अल्लाह हमको और हमारे बेटों को बुत परस्त न बना। जब हज़रत इब्राहिम को अपने मुतालिक और औलाद के मुतालिक खौफ हो सकता है बुत परस्ती करने का, तो हम और आप कैसे कहेंगे कि हमसे नहीं होगा। सोचिए, तो अपने अकीदे की फिक्र किया, अपने बेटों के अकीदे की इसलाह की दुआ फरमाई। क्या कहा हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने उसी सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 40 में, रब्बी जालनी मुकीम अस्सलाते व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ए अल्लाह मुझको नमाजी बना, पक्का नमाजी बना और मेरी औलाद को नमाजी बना। बाप को ये दुआ करनी चाहिए अपनी औलाद के लिए। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने जब काबा तामीर किया, कहा रब्बना व जालना मुस्लिमीन लका व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लका, अल्लाह हमको दोनों बाप बेटे को अपना ताबेदार बना और हमारी नस्ल को अल्लाह ताबेदार बना के रख। सोचिए हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने लिए दुआ किया, औलाद के लिए बूढ़े हो गए थे, कि या अल्लाह बूढ़ी हड्डी हो गई है, बाल भड़क उठे, बाल में सफ़ेदी आ गई है, बीवी बाझ है, बेमौसम फल तू मरियम को खिला रहा है, तेरी कुदरत से क्या बईद होना लेकर दाज करिया रब कद रबी हबली मिल का ज़िद्दियत तैयबतन इनका सभी दुआ, पाकीज़ा औलाद दे, औलाद मांगो अल्लाह से तो पाकीज़ा मांगो, पाकीज़ा औलाद मांगो, सिर्फ औलाद मत मांगो, पाकीज़ा औलाद मांगो। इबादुर्रहमान जो अल्लाह के ख़ास बंदे होते हैं, सूरह फुरकान में अल्लाह ने उनकी सिफात बयान की है, उनमें से यह वल्लज़ीन यकूलून रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिल्मुत्तक़ीन इमामा, अल्लाह के नेक बंदे दुआ करते हैं कि अल्लाह हमको रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, हमारी बीवियों को, हमारे बच्चों को हमारे आँखों की ठंडक बना, इतना दीनदार और नेक बना, और हमारे घराने को मुत्तकियों का घड़ा बना बना जिसका मैं सरदार रहूँ। सोच तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपनी औलाद की सलाह और तकवा के लिए दुआ कीजिए दिल से, ये बहुत बड़ी बात होगी औलाद की दुरुस्तगी के लिए। दूसरी बात क्या होगी कि औलाद के साथ शफ़क़त से पेश आइए, बेटा बाबू कर कर के बात कीजिए, उससे सख्ती का इजहार मत कीजिए। देखिए हज़रत लुक़मान की नसीहत किसवें पारे में है, किस तरीक़े से बेटे को कहा, या बोले या ए मेरे प्यारे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत कर बेटा, इन्ना शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, या बोलैया ए मेरे प्यारे बेटे, ऐ मेरे प्यारे बेटे, अगर इस तरीका से लेके बेटे को बैठोगे, रोज़ाना एक मरतबा बैठोगे, दो दिन पर बैठोगे, बेटा क्या हो रहा है, कैसे पढ़ रहे हो बेटा, क्या है, करीब किया ज़रा शफ़क़त का हाथ सर पे फेरा, करीब किया, प्यारे बेटे कसम अल्लाह की तुम्हारे दिल से नसीहत की जो बात निकलेगी वो तुम्हारे बेटे के दिल में घर कर जाएगी, दिल से निकलेगी और दिल में पैवस्त कर जाएगी। शफ़क़त और मोहब्बत नरमी, हर वक्त डांट रहे हैं, डपट रहे हैं, गलिया रहे हैं, लाठी डंडा लेकर के उसका स्वागत करने के लिए घर में तैयार है, जाहिर है कि लड़का भागता फिरेगा, आवारा हो जाएगा, और जब तंग आ जाएगा तो यहाँ से कलकत्ता दिल्ली भाग जाएगा, आवारगी की राह पर लग जाएगा। तो हकीम बनो, हकीम हिकमत के साथ अपनी औलाद को दुरुस्त करो। बहुत सारे माँ बाप ही औलाद को खराब करते थे, भेजा लाड प्यार या बेवजह की सख्ती, गैर ज़रूरी सख्ती। हाँ ठीक है, नसीहत करते रहो, प्यार करते रहो, लेकिन अगर कभी गलती करे तो हद की सी पिटाई भी ज़रूरी है, लेकिन इतनी पिटाई पीट रहे कि वो डर के मारे भाग गया घर से, ख़राब हो गया, उसकी लाइफ ख़राब हो गई। तो मोहब्बत के साथ सलूक करो। और तीसरा मामला यह है कि बेटों के दरमियान, बेटियों के दरमियान अदल व इंसाफ करो। कुछ लाओ घर से तो ये नहीं कि एक बेटे को एक चॉकलेट दिया, सबको दो एक एक करके, जो इसको दे रहे हो वही उसको भी दो, जो ज़्यादा तेज़ पढ़ने वाला है उसको भी दो, और जो कमज़ोर है उसको भी दो। औलाद के दरमियान अदल व इंसाफ करो, नहीं अदल व इंसाफ करोगे तो भाइयों के दरमियान, बहनों के दरमियान अदावत और हसद पैदा हो कि अब्बा उसको ज़्यादा मानते, नतीजा हुआ कि सब भाई उससे दुश्मनी करेगा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों को देखा नहीं, जब देखा कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा लाड प्यार कर रहे हैं हज़रत यूसुफ़ को, उनके भाई बनियामीन को, तो जो दो भाई 10 भाई थे उनके सौतेले जो जवान थे, मेहनत से मजदूरी कमाते थे, कहा कमाते हम हैं, बाप प्यार करते हैं यूसुफ़ को, उसके भाई को, ये छोड़ा दोनों बाप को बड़ा प्यारा है,
चलो कोई साजिश करते हैं, आज दोनों को मारिए डालते हैं। और आपने देखा कि हजरत यूसुफ को पहला फुसला के ले गए और कुआं में डाल दिया, है ना वाकया मालूम आपको। एक सहाबी है नुमान बिन बशीर, वो कहते हैं कि मेरे वालिद आए नबी की खिदमत में, कहा कि या रसूल अल्लाह आपको गवाह रखने आए हैं कि हमने इस बेटे को नुमान को एक गुलाम दिया है। आपने पूछा कि और भी बेटे हैं तुम्हारे? कहा हाँ कई बेटे हैं, कई बीवियां हैं हमारी, कई बीवियों से कई बेटे। कहा सबको एक गुलाम दिए हो? कहा नहीं, सिर्फ इसी को दिया इसकी माँ के कहने पर। इसकी माँ ने कहा कि आपको गवाह रखे, आपने कहा कि जुल्म पर गवाह रखने के लिए हम ही मिले हैं, ये तो सरासर जुल्म है, नाइंसाफी है, जाओ किसी और को देखो, डांट फटकार कर रहे। तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी सारी औलाद तुम्हारी खिदमत करे और तुम्हारे साथ नेकी का बराबर सलूक करे? कहा हाँ यार रसूलल्लाह। तो कहा था तुमने बराबरी कहाँ की, तुमने कहा इंसाफी कहाँ की? तो औलाद के साथ बराबरी करो, शफकत और प्यार करो। अगर एक बच्चे को बोसा लेते हो तो दूसरे को भी बोसा लो। जी नबी सासन को बच्चों से कितनी शफकत प्यार थी। नवासे आते थे मिंबर पर तकरीर कर रहे हैं और नवासे आ रहे हैं, गिरते पड़ते तो मिंबर से उतर करके गले लगा करके मिंबर पर चढ़ते थे। अल्लाह एक मरतबा इमामत फरमा रहे थे, हजरत हसन या हुसैन आए पीठ पर सवार हो गए, सवारी बना लिया पीठ पर सवार हो गए सजदे के अंदर। देर तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में पड़े रहे यहाँ तक कि हसन जब उतरे या हुसैन उतरे तब जाकर के आप सजदे से सर उठाया। सहाबा ने नमाज के बाद कहा कि क्या हुआ या रसूलल्लाह, नमाज में एक सजदा आपने बहुत लंबा किया। कहा कि ये मेरा बेटा आ गया, इसने मेरी पीठ को सवारी बना लिया, चढ़ गया तो मैं इसको कैसे उतारता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज में होते, लंबी क़िरत करना चाहते लेकिन बच्चों के रोने की आवाज़ सुनते कि उनकी माएँ बच्चों को लेकर आती थी नबी के साथ नमाज पढ़ने के लिए। आप कहते थे कि मैं अपनी नमाज को मुख्तसर कर देता हूँ। बच्चों के साथ शफकत और प्यार होना चाहिए, लाड प्यार होना चाहिए, लेकिन इतना भी लाड प्यार ना हो कि बच्चे बिगड़ जाए। ज़रूरत के मुताबिक उनकी तंबीह भी होनी चाहिए, अदब की छड़ी भी लगाओ, उनको लाठी को लटका करके रखो ताकि बीवी बच्चे समझे कि गलती करेंगे तो बाप पिटाई भी करेगा। तब जा करके नरम और गर्म दोनों हालत रखो। तो शफकत मोहब्बत करो, बच्चों के साथ अदलो इंसाफ करो और बच्चों को लेकर के बैठो, तिलावत सुनाओ, खाने पर बैठो, खाने के आदाब सिखाओ। बेटा बिस्मिल्लाह करो, हाथ धो कर आओ, दाहिने हाथ से खाते बेटा, बाएं हाथ मत खाओ, छींक आ गई जाओ हाथ धोकर के आओ, बाएं हाथ से नाक साफ करो, लो तौलिया लो पूछो। अदब सिखावेगा कौन? करीब से खाओ, बच्चा है छोटा छोटा सब तरफ देख रहा है, अंडा वहाँ है तो कूद करके जाएगा उधर, नहीं बेटा यहाँ रहो, देता हूँ मैं, करीब करता हूँ, जहाँ रहो जहाँ करीब हो वहीं से खाओ, लंबा हाथ मत फैलाओ। या गुलाम सम्मिल्लाह वकुल मिम्मा यलीक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चा हजरत इब्ने अब्बास को कह रहे हैं कि करीब से खाओ। या किसी और बच्चे को कहा आपने, कोई और बच्चा रहा हो कि बच्चा जो करीब में है वो खाओ, हाथ लंबा मत करो, अल्लाह का नाम लेके खाओ, बिस्मिल्लाह करके खाओ। हजरत इब्ने अब्बास पीछे सवार होकर जा रहे हैं, कहा या गुलाम हिफ़ज़िल्लाह, या जहाँ भी रहो अल्लाह को अपनी निगाहों के सामने रखो। इस तरीक़े से नसीहत करते जाओ, कहीं जा रहे हैं तो बच्चे को लेके चले गए, चलो बेटा चलो, ताकि रास्ते में उसको समझा सकें कि कुछ खरीद सकें और उसमें प्यार और शफकत और मोहब्बत के साथ उसकी तरबियत और अखलाक करें। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, अगर हमने ये चंद कदम बच्चों की इस्लाह की तरफ बढ़ाया और कोशिश की और अल्लाह से हुस्न तआवुन की दरख्वास्त करते हुए अपने बच्चों को संवारने की सजाने की कोशिश की, तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश रायगा नहीं होगी, हमारे बच्चे नेक बनेंगे और हमारे लिए दुनिया और आखिरत का सामान बनेंगे, फ़ायदा और नफा का सामान बनेंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की भी तरबियत फरमाए। और एक बात और क्या कि खुतबा ख़त्म करते हैं कि औलाद की पहली नज़र पड़ती है माँ बाप पर, माँ बाप को चाहिए कि अच्छा उसवा और नमूना बने। अगर आप नमाजी होंगे ना, कसम अल्लाह के आपका बच्चा सब बचपन से देखेगा नमाज़ पढ़ते हुए। इसे कहा गया कि सुन्नत नमाजों को कहाँ ले जाओ, घर में ले जाओ, ताकि बच्चे देखेंगे तो नमाजी बनेंगे। 7 साल का बच्चा हो गया है, उसको तरीका बताओ नमाज कैसे पढ़ी जाती है, बचपन से मकतब में डालो, दायां बायां समझ में आ गया, वजू करने का तरीका आ गया, दरूद तहियात आ गया। 7 साल तो बहुत उम्र होती है, क्लास 2 में बच्चा पहुंच जाता है 7 साल में, क्या 2-4 सूरतें याद नहीं हो सकती, सुभान रब्बी अज़ीम, सुभान रब्बी अला याद नहीं हो सकता? ये आपकी हमारी तरबियत की कमी है। तो बच्चों को तरबियत दीजिए, लाइए नमाज में। अगर किसी वजह से जमात छूट गई है घर में, उसको लेके नमाज पढ़िए। स्कूल से आया बच्चा तो उसकी माँ को कहिए कि फ़ौरन बस्ता रख के सामान कहो कि वजू करके बेटा इस्तिंजा करके वजू करके नमाज़ पढ़ो। एकदम इस तरीके से उसकी तरबियत का अगर ध्यान रखिएगा। आप घर में है, कोई आया फलाने साहब है, आपने बेटे से कह दिया, कह दो कि अब्बा घर में नहीं है, आप झूठ सिखा रहे हैं बच्चे को, झूठ सिखा रहे हैं। कहेगा अब्बा आप तो घर में थे, कह दिया नहीं है। हमको कहते हैं कि झूठ ना बोलो, आपने तो झूठ बोल लिया, बच्चे पर क्या असर पड़ेगा बताइए। कभी भी मियाँ बीवी के दरमियान दिलचस्पी की बातें, मजाक की बातें बेटे बेटी के सामने मत किया करो। होशियार हो गए हैं, वो समझ रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो। तो सबसे बड़ा आइडियल और नमूना बेटे के लिए बेटी के लिए उसके माँ बाप होते हैं। आँख खोलते हुए वो अपनी माँ को देखता है, अपने बाप को देखता है।
तो आप अच्छे बनिएगा इंशाल्लाह आपका बाल बच्चा अच्छा बनेगा। तो खुद अच्छा बनिए और उसी साँचे में अपने बच्चे को ढालिए। हाजा वबिल्लाहि तौफीक अकूल मा तस्मऊन वअस्तगफिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।